गाइस आज हम बनाएंगे मटर पनीर वाली मैगी। सबसे पहले पैन में लेंगे तेल, फिर उसमें डालेंगे प्याज, फिर उसमें डालेंगे हम मटर, फिर इन सबको अच्छे से मिक्स करके 5 मिनट के लिए धीमी आंच पर कुक कर लेंगे। फिर उसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, फिर इसको भी अच्छे से मिक्स फिर हम डालेंगे टमाटर, हरी मिर्च, फिर इन सबको अच्छे से मिक्स करके इसमें डालेंगे कुछ बेसिक मसाले जैसे नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। फिर इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे किचन किंग मसाला और पनीर। फिर इन सबको अच्छे से मिक्स करके 5 मिनट के लिए धीमी आंच पर कुक करेंगे। फिर इसमें डालेंगे पानी, फिर पानी को अच्छे से मिक्स करके इसमें डालेंगे मैगी और मैगी मसाला। फिर इन सबको अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट के लिए धीमी आंच पर कुक करेंगे। बीच बीच में आपको मैगी को हिलाते रहना है। हमारी मैगी बनके रेडी है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ हरे धनिया की पत्तियाँ डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करके और प्लेट में सर्व कर ले। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइज।